मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इन प्रीवियसली वी लर्न अबाउट द बॉडी पार्ट्स ऑफ द बर्ड एंड हाउ दे फ्लाई विद द हेल्प ऑफ विंग्स. दे कैन इजीली फ्लाई इन द स्काई. एंड इन प्रीवियस पीरियड वी लर्न अबाउट द बीक्स ऑफ द बर्ड. डिफरेंट बर्ड्स आर हैविंग द डिफरेंट टाइप्स ऑफ बीक्स. फॉर व्हाट पर्पस? टू ईट द फूड. व्हाट टाइप ऑफ फूड दे ईट अकॉर्डिंग टू दैट shape and size of that bird's beak is depends. In today's period we will discuss about the next body part, which one? That is the feet of birds. Students, birds are having two feet. They are having two wings. With that they are having two feet also. On that feet they are having the claws also. So what is the purpose of their feet? According to the use of that feet, the birds are classified into this much different kind. This much different kinds, which were perching birds, then swimming birds, flesh eating birds, then wading birds, running birds, and scratching birds. Now see how their feet help them to do such works. Perching birds. Such type of claws help them to hold on tree branches. Parrots, then toucans. These birds always they found on the trees. These are perching birds. They perch. They hold. वो अपने नाखून से और अपने फीट से क्या करते हैं, जो ब्रांचेस होती है ट्री की, जो ब्रांचेस होती है उसे होल्ड करते हैं, उसे पकड़ते हैं. फॉर व्हाट पर्पस? व्हाइल दे आर ईटिंग देयर फीट आर हेल्प देम टू ग्रीप द ब्रांचेस. वो ब्रांच पे बैठ के ब्रांच को होल्ड करते हैं. सो दैट्स व्हाई दीस बर्ड्स आर नोन एज द पर्ची बर्ड्स. And the examples of perching birds are parrots and toucans. Another type of the bird is swimming birds. Water birds such as ducks and swans are found in the water. Hamesha pani mein hi rehte hain. They easily can swim in the water. Yes, so for swimming in the water, toes of these water birds are joined by a thin and soft skin. एक पतली स्किन से उनकी जो फीट होते हैं वो एक दूसरे को जॉइन होते हैं. एंड दैट शेप और दैट अपीयरेंस गिव्स दैम अ फ्लैट अपीयरेंस. उनके कारण उनकी जो फिट होते हैं वो फ्लैट दिखते हैं. एंड इट हेल्प्स देम टू स्विम इन द वाटर. ड्यू टू सच उनकी जो पैर की जो रचना होती है, उनकी फीट की जो रचना होती है, ड्यू टू दैट दे कैन इजीली स्विम इन द वाटर. देन अनदर वन इज द फ्लेश ईटिंग बर्ड्स. व्हाट डू एनिमल्स ईट? ये लेसन में हमने सीखा था. यस, सम बर्ड्स आर फ्लेश ईटिंग बर्ड्स लाइक ईगल, वल्चर, काइट, देन हॉक्स. दीज बर्ड्स दे किल द अदर एनिमल्स, स्मॉल एनिमल्स, एंड ईट देयर फ्लेश. सो फॉर दैट पर्पस देयर फीट आर स्ट्रॉन्ग विथ शार्प क्लॉज. उनके जो क्लॉज होते हैं वो कैसे होते हैं? बहुत शार्प होते हैं. Due to this sharp claws, they hold the prey or they tear the prey. So these flesh-eating birds, they are having the strong feet with sharp claws are called talons. And these talons are help them to tear the flesh. Then another word, wading birds.
Some birds are, they just search their food or some small fishes, then toads, small insects, which whatever found in the water, जो भी पानी में छोटी छोटी मछलियां दिखती हैं या फिर जो छोटे इंसेक्ट्स होते हैं, they feed on that. ये जो वैडिंग बर्ड्स होते हैं, ये जो पानी में छोटे छोटे बर्ड्स, छोटे छोटे इंसेक्ट्स या मछलियां होती हैं, उनके ऊपर वो फीड करते हैं, उनके ऊपर वो उनका खाना होता है. सो फॉर दैट दीज बर्ड्स हैव लॉन्ग स्लेंडर लेग्स विथ long toes. Their legs enable them to wade or move on soft and wet land and catch the insects. Then third, next one is the running birds. Some birds, they cannot fly in the sky. Kuch birds aise hote hain jo sky mein fly nahi kar sakte. Running birds. Sky. कुछ birds sky में fly नहीं कर सकते हैं. So these birds have strong and long legs. They have only two toes on each foot. उनके legs जो होते हैं वो बहुत strong होते हैं, long होते हैं. They are having the long legs and their toes are two. Each feet is having only two toes. Reduce the number of toes, help them to walk faster or run faster on the ground. उनके पैर में जो सिर्फ दो ही toes होते हैं, उसी के help से वो क्या करते हैं, जमीन पे बहुत fastly run कर सकते हैं. Such birds are emus, ostriches, then lapwings. See students, this lapwing bird. ये जो लैपविंग बर्ड है, ये हमें हमारे सराउंडिंग में भी दिखता है. माइट बी यू ऑल ऑब्जर्व दैट बर्ड. ऑलवेज इट मेक्स द साउंड ट्यू ट्यू लाइक दैट, और जिसे हम टिटवी भी बोलते हैं. इफ यू फाउंड इन योर सराउंडिंग, सो यू ऑब्जर्व दैट बर्ड. सो दैट बर्ड इज ऑल्सो हैविंग द लॉन्ग लेग्स. दे आर हैविंग द लॉन्ग फीट एंड विद द हेल्प ऑफ दिस फीट इट रन फास्टर. These ostriches, emus, they run like 50 to 55 km per hour. इतनी तेज भागते हैं वो. अगर बस से या अपनी व्हीकल से हम जा रहे हैं तो वो अपने से भी हमारे आगे निकल जाता है. That much faster these birds can run. Which birds? These ostriches, emus, then lapwings. These birds, they run faster. Now next one is the scratching birds. See students, this scratching birds is not given in your textbook. आपके textbook में नहीं दिया है, but these are also found. Scratching birds means what? They are having the sharp claws. उनके जो claws होते हैं, उनके जो toes होते हैं, वो शार्प होते हैं. एंड ड्यू टू दिस शार्प क्लॉज व्हाट हैपेंस, दे डिग द सॉइल. वो सॉइल डिग करते हैं एंड फ्रॉम दैट सॉइल दे टेक आउट द इंसेक्ट्स, वर्म्स. जो भी सॉइल में इंसेक्ट्स या वर्म्स जो फाउंड होते हैं, सो दैट दे डिग आउट, वो निकालते हैं एंड दे फीड ऑन दैट. दी स्क्रैचिंग बर्ड्स विच वर हेन, पीकॉक, पीहेन, देन कॉक. इफ यू ऑब्जर्व हेन, सो यू माइट बी फाउंड दैट इट डिग. वो डिग करती है, यस, हेन विद द हेल्प ऑफ इट्स फीट. फीट से वो क्या करती है, जमीन को हमेशा ऐसे कुरेदते रहती है. फॉर व्हाट पर्पस, टू फाइंड आउट द इंसेक्ट्स. सो दीज ऑल अबाउट द फीट ऑफ द बर्ड्स. In today's period, what we discuss about the feet of the bird, which were perching birds. Examples are parrots, toucans. Then another one is the swimming birds, which also known as the water birds, which are found in the water.
इधर-उधर एनिमल्स और उनका फ्लेश खाते हैं, कार्निवोर्स है। एग्जांपल्स आर ईगल, हॉक, वल्चर, काइट। देन वैडिंगबर्ड्स, दे फीड ऑन द स्मॉल इंसेक्ट्स और फिश फाउंड इन द वाटर। दीज आर द ईग्रेट्स। ईग्रेट्स मींस यू नो किसे बोलते हैं, बगुला। माइट बी यू आल्सो ईग्रेट्स, देन फ्लैमिंगो, देन स्टॉर्क। दे वॉक ऑन द वॉटर ड्यू टू देयर फिट। उनकी जो फिट की रचना होती है उनके कारण वो पानी के ऊपर इसीलिए चल सकते हैं। रनिंग बर्ड्स, दे आर हैविंग द लॉन्ग लेग्स, व्हिच वन, ऑस्ट्रिचेस, इम्यूज, देन लैपविंग्स। देन स्क्रैचिंग बर्ड्स व्हिच आर हेन, पीकॉक, पीहेन। नाउ सी स्टूडेंट, दिस इज ऑल अबाउट द फिट ऑफ द बर्ड्स। नाउ टुडे यू हैव टू डू वन एक्टिविटी एट होम विथ दिस, व्हिच वन, यू हैव टू ऑब्जर्व ईग्रेट्स। ईग्रेट्स मींस व्हाट, बगुला। बगुले को आपको ऑब्जर्व करना है, आपके आजू बाजू में अगर आपको दिखता है तो उसके फिट कैसे होते हैं। देन अबाउट द लैपविंग्स, लैपविंग बताया है टीचर ने आपको। लैपविंग मींस व्हाट, टिटवी जो आपकी सराउंडिंग में दिखती है वो हमेशा साउंड करती रहती है बारिश के मौसम में। नाउ इट्स अ रेनी डेज, सो इट फाउंड्स ऑलमोस्ट। देन हेन को आपको